दोस्तों यह बौना आदमी हवा में बैठकर जादू दिखा रहा था, जिसको देख वहाँ के लोग भी हैरान थे और उसे पैसे देने लगते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर लंबू आदमी आकर उसे ध्यान से देखने लगता है। उसके बाद वह उसके हाथों से मसाल लेकर उसे दूर रख देता है। फिर वह नीचे के कपड़े को हटा देता है, जिससे बौना आदमी पकड़ा जाता है। आगे बौने आदमी के साथ ऐसा क्या होने वाला है, उसे देखने से पहले आप कौन सी कंट्री से यह वीडियो देख रहे हैं उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो आगे देखने से पहले आप मुझे अपना छोटा भाई समझकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फाइनली दोस्तों बौने आदमी का पोपट हो जाता है।